बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी तरफ से तमाम स्टूडेंट्स को अस्सलाम वालेकुम। आज मैं CTS के टाइपिंग टेस्ट मेथड के हवाले से कुछ बातें करूंगा, ज़रूर सुनिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। पहली बात यह है कि जब भी कोई स्टूडेंट टाइपिंग सीखना शुरू करता है तो टाइपिंग मास्टर का इस्तेमाल करता है। टाइपिंग मास्टर पर टाइप करने से उसकी स्पीड इंक्रीज़ होती है, 60 वर्ड्स पर मिनट हो जाती है, 70, 80 और 80 प्लस भी हो जाती है। लेकिन जब वो CTS का टेस्ट देता है तो स्पीड कम निकलती है। इसकी क्या वजह है, गौर से सुनिएगा, मैं आपको इसकी वजह बताने जा रहा हूँ। टाइपिंग मास्टर 5 अल्फ़ाबेट्स को एक वर्ड काउंट करता है। जी हाँ, 5 अल्फ़ाबेट्स को एक वर्ड काउंट करता है, जबकि CTS का तरीका इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। CTS अल्फ़ाबेट्स काउंट नहीं करता, बल्कि जब आप वर्ड लिख कर स्पेस देंगे, चाहे उस वर्ड में 6 अल्फ़ाबेट्स हैं, 8 हैं या 10 हैं, CTS तब ही एक वर्ड काउंट करेगा। मेरे पास एक सॉफ्टवेयर है, आप स्क्रीन में देख सकते हैं, जो 2 तरीके से स्पीड शो कर रहा है। मेथड 1 जो है वो टाइपिंग मास्टर वाला तरीका है। 1 वर्ड इज़ इक्वल टू 5 करैक्टर और की स्ट्रोक। इस पे जो नेट स्पीड शो हो रही है वो 70 WPM है। जबकि मेथड 2 भी देख लें, 1 वर्ड इज़ इक्वल टू ग्रुप ऑफ लेटर्स सेपरेटेड बाय स्पेस। इस मेथड से स्पीड 54 WPM आ रही है। पूरे 16 पॉइंट्स का फ़र्क है। मैं तो आपको यही रिकमेंड करता हूँ कि टाइपिंग मास्टर छोड़ दें और MS वर्ड में रोज़ाना का 1000 वर्ड ऑटो करेक्शन ऑफ करके डायरेक्ट टाइप करें। बड़े बड़े अल्फाज वाले पैराग्राफ टाइप करें जिनमें अल्फ़ाबेट्स ज़्यादा हों, और फिर बाद में मिस्टेक्स चेक करें। अगर आप डेली बेसिस पे ऐसी प्रैक्टिस करते रहे तो मैं गारंटी से कहता हूँ कि आपकी हर पैराग्राफ पे स्पीड 60 प्लस आएगी। फिर बेशक बाद में 1-2 पैराग्राफ टाइपिंग मास्टर का भी कर लिया करें। आप इस तरह प्रैक्टिस करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।